हेलो फ्रेंड्स, अगर हम चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को इंग्लिश रीडिंग सिखाएं तो उसके लिए हमें पहले बेसिक रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। तो सबसे स्टार्टिंग बेसिक रूल हमें बच्चों के लिए ये देखना है कि बच्चों को फोनिक्स, जब हम बच्चों को लेटर पढ़ाते हैं, रीड करवाते हैं, तो उस टाइम हमें उनके साथ साथ उनके फोनिक्स भी पढ़ाने होते हैं। जिस तरीके से हम बच्चे को ए बोलते हैं तो ए के साथ उसको ए फॉर एप्पल बोलते हैं आप, तो इसी तो ए को उसका फोनिक भी बताइए। ए का फोनिक अ, ए, इस तरीके से बच्चे को पढ़ाइए। जिस तरीके से ए का फोनिक होता है, फोनिक साउंड अ, बी का फोनिक ब, सी का क, तो सी के फोनिक में ये होता है कि क, लेकिन इसमें ख का भी साउंड आता है कभी कभी, तो ख। अब ये फोनिक्स मेरा बेटा बोल के दिखाएगा। बेटा ओके अयांश, what is the phonic of A? What is the phonic of A? A. What is the phonic of B? B. C. K. D. D. E. F. F. Good. G. G. No, G का phonic G. G. Good. H. H. I. E. J. J. K. L. L. ल, लेकिन ल को क्या पढ़ते हैं? ल. M. N. Okay. And O. P. Good. Q. Q. R. S. T. U. Good. V. W. W. X. Good. Y. Z. Very good. You got it? नेक्स्ट है, जब हम बच्चों को फोनिक्स पढ़ा दें उसके बाद हमें उनको 2 लेटर्स ब्लेंडिंग वर्ड सिखाने हैं। जिस तरीके से A + T ऐड बनता है, तो बच्चे को हम डायरेक्ट ऐड नहीं पढ़ाएंगे, उसको पढ़ाएंगे हम A का फोनिक पहले। ए ट, एट। ए + न, एन। ए + ड, एड। अ + ज, ग, सॉरी, egg। a + r, air। a + m, am। इस तरीके से, तो इस तरीके से आप अगर बच्चों को फोनिक साउंड्स पढ़ाएंगे तो वो रीड करना आसानी से सीख जाएंगे और बच्चों को रीड करने में इसमें कोई परेशानी नहीं होगी। And guys, please subscribe my channel on YouTube.